बादशाह अकबर के राज्य में एक फकीर रहता था। वो फकीर बहुत समझदार था और उसे तोते पालने और सिखाने का हुनर मालूम था। अपने इसी हुनर से वो बाजार से तोते खरीदता और उन्हें पढ़ा लिखाकर और समझदार बनाकर अमीर लोगों को मुंह मांगी कीमत पर बेच देता था। एक बार वो बादशाह अकबर के दरबार में गया और बादशाह को एक तोता भेंट में दिया। अकबर तोते से बहुत खुश हुए